आज की वीडियो में आपको ऊँट की जो है लोडिंग दिखाएंगे। ये अभी सेल हो गए और ये जा रहे हैं। बिक गए ये दोनों ज़बरदस्त। कितने में खरीदे दोनों? माशाल्लाह ज़बरदस्त। कहाँ जा रहे हैं ये? ज़बरदस्त भैया, ये सौदा हो गया अभी। ये दोनों ये भी जा रहे हैं कयूमाबाद। ज़बरदस्त। ये लात मारता है क्या? थोड़ा सही चला। अब ये इसको लोड कर रहे हैं ट्रक के ऊपर। माशाल्लाह से सौदा हो गया। ये 3-10 की इन्होंने जोड़ी लिया। इसको भी ऊपर ट्रक में चढ़ा रहे हैं। शैतान का साला। चलो भाई, एक तो चले गया। अभी ये वाला ये भी लोड होगा। अब इसको बिठा रहे हैं। क्या बोला? उधर जगह सही है। ये भी आप ट्रिक है इसको बिठाने की। अभी दूसरा वाला है, ये भी लोड कर रहे हैं। ये ज़्यादा मिल गया मुझे, ज़्यादा मिले। किधर हाथ मार दी, इधर मार। ज़्यादा मिले। चलो भाई, अल्लाह इनकी कुर्बानी जो है कबूल करे।